आप भाड़े के घर से छुटकारा पाना चाहते हैं और अपना घर लेना चाहते हैं तो स्टार रियल्टी लाया है सुनहरा ऑफर। सिर्फ 2,21,000 में ले सकते हैं आप अपना खुद का घर 5 साल की आसान किस्तों के साथ। और ज़्यादा जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल करें 9503198799 7352740661 और अपने सपनों का घर आज ही लें। हेलो फ्रेंड्स, मैं फरीदा, आप देख रहे हैं समाज की खबरें हिंदी टीवी न्यूज़। भारत की एक दवा कंपनी की कुछ दवाइयों को लेकर उन्होंने मेडिकल प्रोडक्ट अडल जारी किया है। विश्वस्तिक संगठन का कहना है कि मेड इन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड सर्दी खांसी की दवा की वजह से लोगों को किडनी की बीमारी हो रही है। दावा ये भी किया गया है कि गंभिया में इस दवा की वजह से 66 बच्चों की मौत हो चुकी है। उन्होंने कहा है कि कंपनी रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ इंडिया के साथ मिलकर जांच की जा रही है। इस मामले में दवा कंपनी ने अपनी कोई प्रक्रिया नहीं दी है। जिन 4 दवाइयों को लेकर अडल जारी किया गया है वो है प्रोमेथजीन और एसोलेशन की कॉर्फेस्लिंग बेबी कप सिरप, मिल्कोप बेबी कप सिरप और मैग्रेटेन कोल्ड कप सिरप है। कहा गया है दवा बनाने वाली कंपनी की इन प्रोडक्ट की कोई गारंटी नहीं देती है। लैब में जब जांच की गई तो पता चला कि इनमें डेटलिन, ड्राइथोलिन और ड्राइकोलिन की मात्रा बहुत ज़्यादा है। रिपोर्ट के मुताबिक दवा में इस तरह का जहरीली प्रभाव के वजह से पेट में दर्द, उल्टी आना, डायरिया, मूत्र में रुकावट, सिर दर्द, दिमाग पर प्रभाव और किडनी पर असर होने लगता है। WHO का कहना है कि जब तक संबंधित देशों की अथॉरिटी पूरी तरह से जांच नहीं कर लेती, इन दवाओं का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इससे दूसरी जानलेवा बीमारी हो सकती है। समाज की खबरें हिंदी न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेयर भी जरूर करें। अगर आपको हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, अगर किसी भी तरीके का न्यूज़ या एडवर्टाइजमेंट देना चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पर कॉल करें 7666471110। धन्यवाद।